हेलो फ्रेंड्स, अगर आप जियो फ़ोन यूज़ करते हैं तो आपको कभी ना कभी ये प्रॉब्लम हो सकती है। प्रॉब्लम क्या है? जैसे कि यहाँ पर इस फ़ोन में मैं कॉल करूँगा और इसमें रिंगटोन नहीं बजेगी, बस वाइब्रेशन होगा। तो इससे पहले मैं आपकी एक बार सेटिंग चेक कराता हूँ और सेटिंग चेक करके मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें वॉल्यूम जो है पूरा है या नहीं है। तो मैं सेटिंग में जाता हूँ और आपको दिखाता हूँ। मैं सेटिंग पर जाके मैं साउंड जो है उस साउंड पर दिखाता हूँ कि इसमें साउंड है या नहीं है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर वॉल्यूम है। तो ये मीडिया पहला वाला मीडिया है, नीचे वाला रिंगटोन है। तो मैं एक बार यहाँ पर दिखाता हूँ। यहाँ पर देख सकते कोई भी रिंगटोन नहीं बज रही है और मीडिया पे एक बार चेक कराता हूँ मैं। तो देख सकते हैं ये रिंगटोन जो साउंड है बज रही है। अब इस फ़ोन से मैं इस फ़ोन में कॉल करूँगा, देखेंगे कि इसमें वाइब्रेशन बज रही है बट कोई भी साउंड नहीं हो रहा है। बट वैसे यहाँ पर देख सकते हैं साउंड जो है फुल है। अब मैं इस फ़ोन से इस फ़ोन में कॉल करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कॉल आ चुका है और इस फ़ोन से मैंने इस फ़ोन में कॉल किया बट सिर्फ वाइब्रेशन हो रही है बट कोई साउंड नहीं है। वैसे तो यहाँ पर साउंड फुल है बट स्पीकर भी अच्छी है, कोई ख़राबी नहीं है स्पीकर में, बट यहाँ पर साउंड नहीं हो रहा है। क्या कारण है मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर कॉल को एंड करते हैं। तो यहाँ पर मैंने कॉल को डिस्कनेक्ट कर दिया। अब मैं आपको सोल्यूशन बताऊँगा, सोल्यूशन क्या है। तो दोस्तों ये कोई हार्डवेयर प्रॉब्लम नहीं है। तो इसका सोल्यूशन क्या है मैं आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले आपको एक बार रिस्टार्ट करके दिखाता हूँ कि ये रिस्टार्ट करने पर जो है प्रॉब्लम सॉल्व होती है नहीं होती है। तो हम यहाँ से इसे रिस्टार्ट करते हैं। और फिर हम इस फ़ोन से इस फ़ोन में कॉल करके दिखाएंगे कि ये प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है कि नहीं है। अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो मैं एक नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा, और अगर सॉल्व होता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाना। और दोस्तों मैं जो नेक्स्ट वीडियो बनाने वाला हूँ वो वीडियो बनाने वाला हूँ कि आप किस तरह से लॉक स्क्रीन को डिसेबल कर सकते हैं। जैसे कि आप इस फ़ोन को ऑन करते हैं, फ़ोन ऑन करने के बाद ही जो है लॉक स्क्रीन आ जाता है। उस लॉक स्क्रीन को किस तरह से डिसेबल करते हैं इसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊंगा नेक्स्ट वीडियो। तो इसके लिए मैं कहना चाहूँगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस साइड में जो नोटिफिकेशन बेल देख रहे हैं इसको भी ऑन कर दीजिए, ठीक है। तो अब मैं आपको इस फ़ोन से जो है इस फ़ोन में कॉल करके दिखाता हूँ कि ये प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। तो चलिए हम इसे इस फ़ोन में कॉल करते हैं। तो देख सकते हैं, आपको मैं एक स्पीकर के सामने सामने ला के दिखाता हूँ। तो ये बिल्कुल काम कर रहा है। ओके, तो बस यही सॉल्यूशन है। बस एक बार इसे डिस्कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर डिस्कनेक्ट हो चुका है। तो इस फ़ोन में जो है बिल्कुल रिंगटोन बज रही है, ठीक है। तो ये सॉल्यूशन बस आपको एक बार रिस्टार्ट कर देना है, रिस्टार्ट करते ही आपके फ़ोन ठीक हो जाएगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। टेक केयर, बाय।